Tulia, your senior KG teacher. I hope all of you are fit and fine at your home. ठीक है? तो now today we learn English chapter 2 sounds of vowel E. इसके पहले भी हमने कई वर्ड्स सीखे थे, तो आज हम और नए वर्ड्स सीखने वाले हैं किसके? चैप्टर नंबर 2 साउंड्स ऑफ वोवेल ए ई. ठीक है, तो लुक एट हियर, व्हिच वर्ड इज दिस? ग ए ट. ये क्या लिखा है? ग ए ट गेट. इसको हम कैसे स्पीक करेंगे? ग ए ट गेट. तो गेट यानी मेड़वू, यानी कि हमें कुछ मिलना है. तो आप स्कूल में आते हो, क्लास में पढ़ते हो, तो आप गुड हैंडराइटिंग करते हो, तो टीचर आपको क्या देती है? हैप्पी फेस, स्माइली फेस, स्टार्स. ठीक है ना? तो आप घर पे मम्मी को जाके क्या बताते हो? मम्मा मम्मा आई गेट 2 stars in my book, 5 stars in my book. तो इसको बोलते हैं गेट. ठीक है, तो गेट गेट. नेक्स्ट वर्ड इज, लुक हियर, ये क्या लिखा है? ज ए ट. पर इसको कैसे स्पीक करना है? ज ए ट जेट. नाउ लुक एट द पिक्चर. ये देखो तो, ये है जेट. दिस इज अ जेट, वन काइंड ऑफ प्लेन. ये है फाइटर प्लेन. हमारे जो सोल्जर्स है, आर्मी मैन है, दे यूज जेट प्लेन. वो क्या यूज करते हैं? जेट प्लेन यूज करते हैं. तो इसको बोलना है जेट जेट. नेक्स्ट वर्ड इज, लुक हियर, ये क्या लिखा है? ल ए ट. तो इसको बोलना है कैसे? ल ए ट लेट. लेट यानी कुछ करने देना. तो टीचर आपको क्लास में बोलती है ना, चलो चलो चलो, लेट्स स्टार्ट द वर्क, लेट्स प्ले, ऐसा कुछ बोलती है ना. तो लेट मी डू दिस वर्क. आप मम्मी को बोलते हो ना, लेट मी डू दिस वर्क, मुझे ये वर्क करने दो. तो लेट यानी किसी को कुछ करने देना. नेक्स्ट इज म ए ट. नेक्स्ट क्या है? म ए ट मैट. मैट यानी मड़िया, એટલે કે किसी को मिलना. अगर अगले दिन आप किसी को मिले होते हो, बिफोर अ वीक या फिर बिफोर 15 डेज, तो आप दूसरे दिन कभी किसी को, टीचर को जाके बताते हो ना. अगर पार्क में अगले दिन आप फ्रेंड को मिले होते हो, तो दूसरे दिन टीचर को क्या बोलते हो? टीचर टीचर आई मेट माय फ्रेंड इन द पार्क. आप ऐसे बोलते हो ना. तो इसको बोलते हैं मेट, जो मीट का पास्ट टेंस है. म ए ट मेट. नेक्स्ट वर्ड इज, लुक हियर एवरीवन, ये क्या लिखा है? रीड करो. नो ए ट. इसका पिक्चर देखो तो, लुक हियर, दिस वन एंड दिस वन. ये है नेट. इसको कैसे स्पीक करेंगे हम? न ए ट नेट. नेट यानी ऐसे जाली की तरह होता है जो, वो पता है नेट डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स की होती है. तो ये वाली नेट है, ये वाली नेट है. आपने कभी किचन में देखा होगा मम्मी को, मम्मी जो चाय को छलनी से ऐसे करती है ना, तो वो हमें ऐसी वाली नेट से चाय को निकाल के देती है. तो ये इस टाइप की नेट होती है. कोई कोई नेट तो स्टील की भी होती है. फिर ये वाली जो नेट है ना, तो आपने कभी प्लेग्राउंड में देखा होगा, बास्केटबॉल में बच्चे खेल रहे होते हैं ना, तो वो ये टाइप की नेट, दिस टाइप की नेट को यूज करते हैं. फिर जो हंटर होता है ना, उसकी नेट भी डिफरेंट होती है.
उसकी नेट तो बहुत ही ऐसी लंबी वाली होती है, वो जाल बिछाता है उसके अंदर फिश पकड़ने के लिए। जो नेट होती है वो वाली नेट दूसरे टाइप की होती है। फिर पता है घर में कोई इंसेक्ट ना आ जाए तो हम जो विंडो पर नेट लगाते हैं ताकि कोई भी जो इंसेक्ट है वो हमारे घर में ना आए और हमें बाइट ना करे। तो वो टाइप की नेट भी डिफरेंट होती है जो हम विंडो पे लगाते हैं। फिर आपने देखा होगा कई बार विंडो की बाहर जो गैलरी होती है ना, तो वहां पे पिजन अंदर आके कोई भी गंदा प्लेस ना करे, तो इसके लिए जो नेट होती है वो भी डिफरेंट टाइप की नेट होती है। तो नेट, देयर आर डिफरेंट टाइप्स ऑफ नेट्स, ठीक है। तो ये है नेट। नाउ एटो, नेटो। नेक्स्ट वर्ड, नाउ लुक एट द नेक्स्ट वर्ड। व्हिच वर्ड इज दिस? ये है पोएटो। पोएटो, पेटो। पेट यानी क्या होता है? पेट यानी पालतू, जिसको हम अपने घर में रख सके उसको बोलते हैं पेट। या फिर घर के आसपास भी हम उसको पेट बना के रखे तो वो है पेट। जैसे कि आपने देखा होगा आपके घर के आसपास यहाँ पे केट आती जाती होगी, आप उसको रोज खाना देते होगे, मिल्क ड्रिंक करने को देते होगे, तो ये है केट। तो इसको बोलेंगे पेट। कोई कोई लोग अपने घर में डॉग को भी पाल कर रखते हैं तो वो भी है पेट। पेटो, पेटो। किसी के घर में आपने ऐसा एक्वेरियम देखा होगा जहाँ पे फिश को पाल के रखी जाती है, तो ये है पेट। फिर आपने अगर कहीं विलेज में गए ना तो आपको देखने को मिलेगा वहां पे काउ, हॉर्सेस, गोट्स, फिर बफेलोज, वो सब पाल के रखते हैं, तो वो है पेट एनिमल्स। तो ये सारे पेट एनिमल्स है, इसको बोलेंगे हम पेटो, पेटो। देन नेक्स्ट वर्ड क्या है देखो तो, ये क्या लिखा है? सो ए टो। ये क्या है? सेटो, सेटो। सेट यानी कोई भी तरह की पैर हो। जैसे कि आप अपने लेग्स में, एक लेग में तो जूता नहीं पहनते ना, आपको दोनों लेग्स में ऐसे शूज पहनने होते हैं, तो ये है पैर, ये है सेट ऑफ शूज, ठीक है। तो ये शूज है, इसका सेट है। तो उसी तरह जैसे आपके मम्मी पहनते हैं तो बैंगल्स पहनते हैं दोनों हाथों में, फिर हम सेट है तो कोई चीज एक साथ जगह पे रखते हैं, तो बास्केट और बॉल, तो बास्केट बॉल को हम साथ में रखते हैं तो वो भी सेट है। तो ये है सेट। सेटो, सेटो। द नेक्स्ट वर्ड इज, क्या लिखा है देखो तो, वो ए टो। पर हम कैसे स्पीक करेंगे? वो एटो, वेटो। देखो तो इसका पिक्चर, लुक एट दिस पिक्चर। ये देखो तो वेट वेट है, ये पूरा टॉवेल कवर करके आया है। क्यों? क्योंकि वो बाथिंग करके निकला है। तो जब हम बाथिंग करके बाथरूम से बाहर निकलते हैं तो हम पूरे से पूरे गीले होते हैं, तो उसको बोलते हैं वेट। जैसे कि आप बारिश में नहाने निकलते हो तो आप पूरे भीग जाते हो ना, तो उसको बोलते हैं वेट। तो ये है वेट। वो एटो, वेटो, ठीक है। नाउ हम पूरे वर्ड्स को एक बार रिवाइज कर लेते हैं, ठीक है। लुक हियर एवरीवन। गेटो, गेटो, जेटो, जेटो। आपको साथ में पिक्चर भी देखते जाना है ताकि आपको याद रहे। लेटो, लेटो, मेटो, मेटो, नेटो, नेटो, पेटो, पेटो, सेटो, सेटो। Then, वेटो,
फोनिक वर्ड को एक बार फिर से रिवाइज कर लेते हैं। सब रेडी हो ना? ओके, लेट्स स्टार्ट। Whatever, wherever, whatever, wherever, better, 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 forever, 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 redder, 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 weather, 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 weather. नेक्स्ट क्या है? बएगा, बेगा, बएगा, बेगा, लाएगा, लेगा, लाएगा, लेगा, पाएगा, पेगा, पाएगा, पेगा, बाएना, बैना, बाएना, बैना. नेक्स्ट, डाएना, डैना, डाएना, डैना, हाएना, हैना, हाएना, हैना, माएना, मैना, माएना, मैना, पाएना, पैना, पाएना, पैना. नेक्स्ट क्या है? यस, टाएना, टैना, टाएना, टैना. इसके बाद या ऐसा, यैसा, या ऐसा, यैसा, बाएटा, बैटा, बाएटा, बैटा, गाएटा, गेटा, गाएटा, गेटा, झेटा, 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 झेटा. नेक्स्ट वर्ड, लाएटा, लेटा, लाएटा, लेटा, माएटा, मैटा, माएटा, मैटा. नेक्स्ट, नाएटा, नेटा, नाएटा, नेटा, पाएटा, पेटा, पाएटा, पेटा, साएटा, सेटा, साएटा, सेटा. लास्ट, वाएटा, वेटा, वाएटा, वेटा. तो स्टूडेंट्स, आप सबको ये पूरे चैप्टर के वर्ड को बार बार रिवाइज करना है, स्पीक करना है और राइटिंग भी करना है. और आपको ये वीडियो देख के आपको सारे फोनिक वर्ड याद रखने हैं. ठीक है? आभार.